बीच में हेड रखिए, गर्दन बीच पीछे रखिए, हाँ लूज रखिए, गुड। सियाटिका कमर दर्द के लिए सबसे अच्छा उपाय है, कंजर्वेटिव हिसाब से अगर चले तो फिजियोथेरेपी, कायरोप्रैक्टिक, ऑस्टियोपैथी, स्पाइन का मैनिपुलेशन, और अगर नहीं तो सर्जरी। सबसे अच्छा वाजिब और जायज़ इलाज यही दोनों है, सर्जरी कराइए या कंजर्वेटिव से इस मेथड से ठीक होइए। कंजर्वेटिव माने पारंपरिक, और उन सबों का एक अच्छे समायोजन के साथ इलाज हम लोग करते हैं।